अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक है, खैरियत से? और खांसी, सांस के मसाइल ये दमे ने आपकी ज़िंदगी क्या मुश्किल बना दी है। तो जाने एड्रेनलिन सिरप के बारे में। और एड्रेनलिन सिरप दमा, सांस की तंगी और खांसी के मसले में इस्तेमाल किया जाता है। सांस की नालियों को खोलता है और बलगम को पतला करके खारिज करता है। व्यूअर्स, इसके ऐसे कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है, बस थोड़ा बहुत कभी नींद का काम आना और थकन वगैरह महसूस हो सकती है, हाथ का कामना और बत्ती वगैरह हो सकती है। तो दिल के मरीज थोड़ा एहतियात से इस्तेमाल करें। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू सो मच।